सुनसान जंगल में मौजूद जमीन में गड़े हुए इस फ्रिज में से किसी लड़की की रोने की आवाजें आ रही थी। लेकिन जब फ्रिज को खोला गया तो फ्रिज के अंदर जो मिला उसे देखकर आपकी आंखें भी फटी की फटी रह जाएगी। तो ये घटना है अमेरिका की, जहाँ पर एक जॉन नाम का बंदा टाइम पास करने के लिए अपने पास वाले जंगल में घूमने आता है। लेकिन तभी अचानक से उसको जमीन के अंदर से किसी लड़की की रोने की आवाजें आती है। इसीलिए वो बंदा बिना समय गवाए जल्दी से यहाँ पर खुदाई करने लगता है। लेकिन आखिर में जमीन के अंदर जो मिला उसे देखकर आपकी आंखें भी फटी की फटी रह जाएगी। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त है तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जो सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में हर हर महादेव लिखना तो भूलना ही मत। तो फ्रिज के अंदर एक महिला की लाश